Assalamu alaikum students, today we are here with the second chapter of biology, enzymes. In this chapter you have learned about enzyme structure, mechanism of enzyme action, factor affecting enzyme action, enzyme inhibition and enzyme classification. Now we are going to move towards the exercise. First of all, we are going to solve MCQs of this chapter. Which of the following statement is or are true about enzyme catalyzed reaction? In mein se kaun si statements jo hai wo enzyme catalyzed reaction ke liye true hai? The reaction is faster in the same reaction in the absence of the enzyme. The free energy change of reaction is opposite from the reaction in the absence of enzyme. The reaction always goes in the direction toward the chemical equilibrium and both A and B. So the right answer will be A. Second one is the active site of an enzyme is the region that active site jo hai enzyme ki wo region hai jo ke involve hota hai catalytic reaction of enzyme mein. According to the induced fit hypothesis of enzyme catalysis, which of the following is correct? Induced fit theory ke mutabik jo fit theory thi unhone kya hypothesis diya tha, inme se kaun sa correct hai? Unka hypothesis tha the binding of the substrate depends on the shape of the active site, yani jo substrate hai उसकी बाइंडिंग डिपेंड करती है एक्टिव साइट की शेप पर. विच कर्व रिप्रेजेंट्स द बिहेवियर ऑफ एंजाइम टेकन फ्रॉम अ बैक्टीरियम दैट लिव्स इन हॉट स्प्रिंग. कौन सा कर्व जो है वो हमें एंजाइम का बिहेवियर बता रहा है जो कि हमने बैक्टीरियम जो कि हॉट स्प्रिंग में रहते हैं उनका लिया है. तो जो हॉट स्प्रिंग के बैक्टीरियम है वो तकरीबन 70 डिग्री तक के टेम्परेचर पे सर्वाइव करते हैं. यहाँ पर जो कर्व 3 बन रहा है दिस वन, ये होगा राइट आंसर C. Increasing the substrate concentration in an enzymatic reaction could overcome which of the following? अगर substrate concentration increase कर दी जाए enzymatic reaction में तो क्या चीज जो है वो overcome हो सकती है? Competitive inhibition जो है वो overcome किया जा सकता है. Competitive inhibitors block the entry of substrate into the active site. जो competitive inhibitors हैं वो substrate की entry को block कर देते हैं active site में enzyme के. Which of the following properties of an active site does this primarily depend? तो इनमें से कौन सी properties जो हैं वो active site के लिए primarily depend करती हैं? The ability of enzyme to form a template for holding and joining molecules. A series of enzymes catalyze the reaction X, Y, Z and A. Product A binds to the enzyme that converts X and Y at a position remote from its active site. This binding decreases the activity of the enzyme. What is substance X? इनमें से जो इसमें जो reaction बताया गया है उनमें हमें बताना है कि जो X है वो क्या substance है. तो जो X होता है वो substrate होता है. If an enzyme is added to a solution, अगर किसी enzyme को एक solution में डाला जाए where its substrate and product are in equilibrium, जिसका जिनमें सब्सट्रेट और प्रोडक्ट जो है वो एक इक्विलिब्रियम में है, व्हाट वुड अगर तो क्या होगा? द फ्री एनर्जी ऑफ द सिस्टम वुड चेंज. व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग इज द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ एंजाइम. इनमें से कौन सा जो है वो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ एंजाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है? दे एक्ट अपॉन सब्सट्रेट मॉलिक्यूल्स टू रिलीज न्यू सब्सट्रेट मॉलिक्यूल. हाउ डज अ नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर डिक्रीजेस द रेट ऑफ एंजाइम रिएक्शन. इस तरह से नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर जो है वो डिक्रीज कर देता है एंजाइम का रेट ऑफ रिएक्शन. एंजाइम की जो रेट ऑफ रिएक्शन डिक्रीज होता है वो होता है बाय चेंजिंग द शेप ऑफ रिएक्टेंट. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट शॉर्ट आंसरिंग क्वेश्चंस ऑफ द एक्सरसाइज ऑफ चैप्टर 2 एंजाइम्स. नंबर 1 इज व्हाई एंजाइम्स आर स्पेसिफिक इन नेचर. एंजाइम्स जो है वो स्पेसिफिक क्यों होते हैं, नेचर में मखसूस क्यों होते हैं? वी कैन लूजली स्पीक ऑफ एंजाइम्स एंड देयर सब्सट्रेट्स द केमिकल्स दे एक्ट ऑन. हम आसानी से बात कर सकते हैं एंजाइम्स और उसके सब्सट्रेट की. जो केमिकल्स होते हैं वो केमिकल्स जो कि इस पर एक्ट कर रहे होते हैं एज बीइंग लाइक अ लॉक एंड की, जैसे कि हम लॉक और की की एग्जांपल ले सकते हैं. जैसे एक ताला है उसके लिए एक मखसूस चाबी होती है. द एंजाइम हैज अ स्पेसिफिक लंपी सरफेस शेप. जो एंजाइम होता है उसका एक स्पेशल लंपी सरफेस होता है विद सम पॉकेट्स. उसमें कुछ पॉकेट लाइक स्ट्रक्चर बना होता है जिसे एक्टिव साइट्स कहा जाता है. दैट कैन रिसीव द सब्सट्रेट, जो कि सब्सट्रेट को रिसीव करता है लाइक अ लॉक दैट कैन रिसीव ओनली वन स्पेसिफिक चाबी. जैसे कि एक लॉक जो है वो एक स्पेसिफिक की को रिसीव कर सकता है, बिल्कुल इसी तरह जो एक्टिव साइट है वो एक स्पेसिफिक सब्सट्रेट को ही रिसीव करती है
इसी वजह से एंजाइम्स का नेचर जो है वो स्पेसिफिक होता है. नंबर टू इज व्हाई एंजाइम्स एक्टिविटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एंजाइम्स कंसंट्रेशन. एंजाइम की एक्टिविटी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एंजाइम की कंसंट्रेशन से. इन मोस्ट सिचुएशंस डिक्रीजिंग एंजाइम कंसंट्रेशन हैज अ डायरेक्ट इन्फ्लुएंस ऑन एंजाइम एक्टिविटी. बहुत ज्यादा सिचुएशंस में ऐसा होता है कि एंजाइम की कंसंट्रेशन को अगर डिक्रीज कर दिया जाए तो उसका डायरेक्ट असर होता है एंजाइम की एक्टिविटी पे. बिकॉज ईच एंजाइम मॉलिक्यूल इज एबल टू कैटलाइज ओनली वन रिएक्शन. क्योंकि हर एंजाइम मॉलिक्यूल जो है एक एंजाइम मॉलिक्यूल वो सिर्फ एक रिएक्शन को ही कैटलाइज करता है एक वक्त में. द मॉलिक्यूल टू विच एन एंजाइम बाइंड्स इज कॉल्ड सबस्ट्रेट. वो मॉलिक्यूल जो कि एंजाइम को बाइंड करता है उसे सबस्ट्रेट कहा जाता है. इन जनरल one enzyme binds to one substrate in order to lower the activation energy for one chemical reaction. आम तौर पर जो एक enzyme है वो bind होता है एक substrate के साथ ताकि वो activation energy को lower कर सके एक chemical reaction के लिए. If all the enzymes in a system are bound to substrate, अगर तमाम enzymes जो हैं system के वो substrate के साथ bound हो जाते हैं, additional substrate molecules must wait for an enzyme to become available. तो जो एडिशनल सब्सट्रेट मॉलिक्यूल्स मौजूद हैं वहां पर उन्हें वेट करना पड़ेगा एंजाइम को कि वो अवेलेबल हो सके फॉर द कंप्लीशन ऑफ रिएक्शन के मुकम्मल होने तक. दिस मीन्स दैट द रेट ऑफ रिएक्शंस विल डिक्रीज. जिसका मतलब है कि रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डिक्रीज हो जाएगा. एंजाइम कंसंट्रेशन डिक्रीजेस जैसे ही एंजाइम की कंसंट्रेशन डिक्रीज होगी. नंबर थ्री इज व्हाई एंजाइम्स आर टेम्परेचर सेंसिटिव. एंजाइम जो है वो टेम्परेचर सेंसिटिव क्यों है. एंजाइम्स आर टेम्परेचर सेंसिटिव. द प्रोटीन्स इन एंजाइम्स आर यूजुअली ग्लोबुलर. जो प्रोटीन्स मौजूद होते हैं एंजाइम्स में वो ग्लोबुलर स्ट्रक्चर के होते हैं. The intra and intermolecular bonds that hold proteins in their secondary and tertiary structures are disrupted. जो intra और intermolecular bonds होते हैं जो कि proteins को hold करके रखते हैं उनकी secondary और tertiary structures में वो disrupted हो जाते हैं change in temperature और pH की वजह से. This affects shapes and so the catalytic activity of an enzyme is pH and temperature sensitive. Number 4 is how enzyme reduces the energy of activation. Enzyme जो है वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को किस तरह से रिड्यूस करते हैं, कम कर सकते हैं. लोअरिंग ऑफ एक्टिवेशन एनर्जी बाय एंजाइम्स. एक्टिवेशन एनर्जी इज द मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर द एक्टिवेशन ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स टू अंडरगो अ केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन और रिएक्शन. एक्टिवेशन एनर्जी जो है वो मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है एक्टिवेशन ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स के लिए जो कि केमिकल रिएक्शन को परफॉर्म करने जा रहे होते हैं. द एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स कैन लोअर एक्टिवेशन एनर्जी. जो एंजाइम सब्सट्रेट कॉम्प्लेक्स होता है वो इस एनर्जी को कम करता है बाय बेंडिंग सब्सट्रेट मॉलिक्यूल्स. जो सब्सट्रेट मॉलिक्यूल है उसे बेंड करके इन अ वे दैट फैसिलिटेट्स बॉन्ड ब्रेकिंग. जो कि बॉन्ड ब्रेकिंग को फैसिलिटेट कर रहा होता है. हेल्प टू रीच द ट्रांजिशन स्टेट. ताकि वो एक ट्रांजिशन स्टेट तक पहुँच सके. फाइनली सम एंजाइम्स लोअर एक्टिवेशन एनर्जीज. जो सम एंजाइम्स हैं एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर कर देते हैं by taking part in the chemical reactions themselves. वो उन chemical reactions में खुद से हिस्सा लेकर. Means के enzymes जो है वो खुद से जब chemical reaction में हिस्सा लेता है तो activation energy कम हो जाती है. How enzymes activity affect on substrate concentration. Enzymes की activity जो है वो किस तरह से substrate के concentration पे affect करती है. An increase in substrate concentration leads to an increase in the rate of enzyme catalyzed reaction. जब हम सब्सट्रेट कंसंट्रेशन को इंक्रीज करते हैं तो रेट ऑफ एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शन इंक्रीज हो जाता है. एज द एंजाइम मॉलिक्यूल बिकम सैचुरेटेड. जैसे ही एंजाइम का मॉलिक्यूल सैचुरेटेड होता है सब्सट्रेट के साथ दिस इंक्रीजेस इन रिएक्शन रेट लेवल्स ऑफ द रेट ऑफ एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शन इंक्रीजेस विद एन इंक्रीज इन द कंसंट्रेशन ऑफ एंजाइम. जाहिर सी बात है जब हम सब्सट्रेट की कंसंट्रेशन ज्यादा करेंगे तो एंजाइम की एक्टिविटी भी ज्यादा हो जाएगी. या एंजाइम की एक्टिविटी ज्यादा होने की वजह से सब्सट्रेट कंसंट्रेशन जो है वो इंक्रीज हो जाता है. व्हाट डू यू मीन बाय प्रोस्थेटिक ग्रुप. प्रोस्थेटिक ग्रुप इज अ टाइटली बाउंड नॉन स्पेसिफिक नॉन पॉलीपेप्टाइड यूनिट. प्रोस्थेटिक ग्रुप जो है वो टाइटली बाउंड और स्पेसिफिक नॉन पॉलीपेप्टाइड यूनिट होता है जो कि रिक्वायर्ड होता है बायोलॉजिकल फंक्शंस के लिए कुछ प्रोटीन्स के. द प्रोस्थेटिक ग्रुप में भी ऑर्गेनिक भी हो सकता है जैसे कि विटामिंस, शुगर्स और लिपिड्स, और इनऑर्गेनिक भी होता है जैसे कि मेटल्स और आयन, बट इज नॉट कम्पोज ऑफ अमाइनो एसिड्स. लेकिन ये अमाइनो एसिड्स से कम्पोज नहीं हुआ होता. डिफ्रेंशिएट बिटवीन इनहिबिटर्स एंड एक्टिवेटर्स.
Activators. Enzyme activators are chemical species that can bind with an enzyme to increase its activity. Enzyme activators जो हैं वो chemical species होते हैं, enzyme के साथ bind हो जाते हैं और उसकी activity को increase करते हैं. और inhibitors जो हैं वो नाम से ही जाहिर है inhibit करते हैं chemical reaction को, जो कि bind होके enzyme के साथ उसकी activity को decrease कर देते हैं. Can be either proteins, peptides, lipids, small organic molecules or ions. And inhibitors are two main types, irreversible and irreversible inhibitors. Example है calcium and magnesium ions activators की. और जो most pharmaceutical drugs होती हैं वो as an inhibitor काम कर रही होती हैं. We are going to start long answering questions of chapter number 2, enzyme. Question number 1 is, what is enzyme? Explain characteristics of enzyme. क्योंकि ये तमाम questions book में मौजूद हैं, तो मैंने इसके अलग से notes नहीं बनाए, बल्कि page numbers mention कर दिए हैं. So let's see the book, page number 29 for answering the question number 1. Page number 29 पे mark करेंगे आप. सबसे पहले तो define बताया, बोला गया है enzyme को डिफाइन करना है, तो डेफिनेशन आपने यहाँ से मार्क करनी है. ऑर्गेनिक से लेकर लिविंग सिस्टम तक, एंड देन आपने यहाँ से लिखना है द प्रेजेंस ऑफ सम स्पेशलाइज्ड सब्सटेंस से लेकर विल्हेम कॉर्न तक. देन उसके बाद करेक्टरिस्टिक्स की हेडिंग डालेंगे. करेक्टरिस्टिक्स में आपने ये तमाम करेक्टरिस्टिक्स जो है वो लिख लेने हैं. क्वेश्चन नंबर 2 है, डिस्क्राइब द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन द रेट ऑफ एंजाइम एक्शन. एंजाइम एक्शन पर रेट ऑफ एंजाइम एक्शन पर टेम्परेचर का इफेक्ट बताना है, जो कि हमें मिलेगा पेज नंबर 33 पर. हेयर ऑन पेज नंबर 33 यू कैन फाइंड द हेडिंग ऑफ टेम्परेचर इन फैक्टर्स अफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी. सो ये पूरी हेडिंग जो है आपने विद डायग्राम लॉन्ग आंसर में लिखनी है. क्वेश्चन नंबर 3 है, डिस्क्राइब मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन. एंजाइम एक्शन का मैकेनिज्म आपने डिस्क्राइब करना है. पेज नंबर 30 से 31 पर इसका आंसर मौजूद है. पेज नंबर 31 पे है मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन. आपने पहले तो ये वर्ड्स कट करने हैं, यहाँ से आप मार्क करोगे ऑल मेटाबॉलिक रिएक्शन से लेकर. दोनों इसमें थ्योरीज इंक्लूड होंगी, लॉक एंड की मॉडल विद डायग्राम्स और इंड्यूस फिट मॉडल विद डायग्राम. डिस्क्राइब द क्लासिफिकेशन ऑफ एंजाइम्स पेज नंबर 36 और 37 पे प्रेजेंट है. पेज नंबर 36 पे है क्लासिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ टाइप्स ऑफ रिएक्शन. टाइप्स ऑफ रिएक्शन पे ये 5 आपको क्लासिफिकेशन दी गई है. इसके बाद क्लासिफिकेशन बेस्ड अपॉन सबस्ट्रेट, दोनों क्लासिफिकेशन आपको लिखनी होंगी. क्वेश्चन नंबर 5 इज डिस्क्राइब एंजाइमेटिक इनहिबिशन, its types and its significance. Page number 35 से 36. Page number 35 पे है enzyme inhibition की heading. यहाँ से आप mark करेंगे इसे. बीच में types of enzyme inhibition है, competitive inhibition, non-competitive inhibition, uncompetitive inhibition and significance of enzyme inhibition. Then next questions है question number 6, describe structure of enzyme. Structure of enzyme के लिए आप page number 30 open करेंगे. Page number 30 पे structure of enzyme की heading है same. आपने इसे यहाँ से ये cut करना है, the enzyme से लिखेंगे. Structure में active site है, active site के 2 regions बताने हैं आपने, then structural part आ जाएगा. ये पूरा आपका आंसर होगा यहाँ तक. देन लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, एक्सप्लेन द इफेक्ट ऑफ सब्सट्रेट एंड कंसंट्रेशन ऑन द रेट ऑफ एंजाइम एक्शन. ये आपको मिल जाएगा पेज नंबर 34 और 35 पे. पेज नंबर 34 पे सब्सट्रेट कंसंट्रेशन की हेडिंग मौजूद है विद डायग्राम. ये डायग्राम भी आपको ग्राफ बनाकर बताना है सब्सट्रेट कंसंट्रेशन का. ये आंसर आपका रेट ऑफ रिएक्शन पेज नंबर 35 तक कंप्लीट हो जाएगा. आई होप यू विल गेट सम helpful information from my these videos. Allah Hafiz and take good care of yourselves.